बच्चा बार बार बीमार पड़ता है, पेट खराब, खांसी या भूख कम लगती है, तो बिना एंटीबायोटिक के एक सुरक्षित आयुर्वेदिक चूर्ण है बाल चतुर भद्र चूर्ण। आज इस वीडियो में हम जानेंगे इसका फायदा, इस्तेमाल और सही डोज। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सैचार और आप देख रहे हैं हेल्थ रिसोर्सेज। आज हम बात करेंगे बाल चतुर भद्र चूर्ण के बारे में, जो खास बच्चों और कमजोर डाइजेशन वालों के लिए बहुत फायदेमंद है। बाल चतुर्भद्र चूर्ण एक शास्त्रीय आयुर्वेदिक सूत्रीकरण है। इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से होता है बच्चों के पेट के रोग, खांसी, सर्दी, भूख न लगना और इम्यूनिटी कमजोर होने पर। ये चूर्ण पेट के अम्मा विषाक्त पदार्थ को कम करता है और पाचन मजबूत बनाता है। बाल चतुर्भद्र चूर्ण में होती हैं 4 मुख्य जड़ी बूटियां। एक, मुस्ता, पेट दर्द, दस्त और गैस के लिए। 2, पिपली, खांसी और रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए। 3, अतिविषा, बुखार और संक्रमण मददगार। 4, कर्कटशृंगी, सर्दी, खांसी और सांस की समस्या में। ये कॉम्बिनेशन बच्चों के लिए हल्का और सुरक्षित माना जाता है। बाल चातुर्भद्र चूर्ण के फायदे: बच्चों का पाचन मजबूत होता है, लूज मोशन और पेट दर्द में राहत, सर्दी खांसी में सहायक, भूख बढ़ता है, इम्यूनिटी इंप्रूव होती है। वयस्कों में भी अपच और गैस का उपयोग होता है। सेवन विधि और खुराक: बच्चे 1 से 5 साल 1/4 से 1/2 चम्मच शहद या मां के दूध के साथ। बच्चे 5 से 12 साल 1/2 से 1 चम्मच शहद के साथ दिन में 1 से 2 बार। वयस्क 1 चमचम गर्म पानी के साथ। डॉक्टर की सलाह लेना बेस्ट रहेगा, खासकर छोटे बच्चों के लिए। ज्यादा मात्रा में उपयोग न करें। गंभीर बुखार या संक्रमण में पहले डॉक्टर से परामर्श लें। एक्सपायर्ड चूर्ण का उपयोग ना करें। तो दोस्तों, बाल चतुर्भद्र चूर्ण एक विश्वसनीय आयुर्वेदिक उपाय है जो बच्चों के पेट और इम्यूनिटी दोनों का ध्यान रखता है। अगर वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। कोई सवाल हो तो कमेंट में पूछना मत भूलना।